पहले ये सुनो। जितना बड़े बड़े यूट्यूबर हैं वो सारे यही साउंड इफेक्ट को यूज करते हैं, और ये सारे साउंड इफेक्ट आप एक क्लिक में डाउनलोड कर सकते हो, वो भी बिल्कुल फ्री। इसके लिए आपको गूगल में सर्च करना है fixaway.com। डायरेक्ट वेबसाइट खुल जाएगा। इसमें आप कुछ भी सर्च कर सकते हो, साउंड इफेक्ट, म्यूजिक, वीडियो, इमेज, सब कुछ। और आपको अगर लेटेस्ट साउंड इफेक्ट चाहिए या ट्रेंडिंग वाला इफेक्ट चाहिए तो नीचे जो एडिटर चॉइस है उसमें क्लिक करके आप इसको डाउनलोड कर सकते हो, और वो भी एक क्लिक में, बिना लॉगिन किए। अगर आप वीडियो एडिटर हो तो आपके लिए बिल्कुल चांदी ही चांदी है।